सुर की के चौथी सुन रो माता है जो मेरे समय दूध पिलाती है आज विश्व मैया जो नैया के पारे के छठी सुमरो मोरी काली मैया और हमारी सम्मानीय सबसे पहली परमात्मा के चरणों में सबसे पहली मोहिनी भगवान राम जी के महान भक्त हैं सम्मानीय हमारे महान सत्संग जी रतन भैया विश्वकर्मा जी शहीदपुरा वालों की ओर से 50 रुपया को प्यारे आए और हमारे मोदी भैया रतन भैया के खर्च से 50 रुपया कृपा करें और जो 20 रुपया छोटे से मूर्ख गवैया के लाने अपने चरणों को आशीर्वाद दो जगह से आओ है हम रोटी रोटी नाम सम्मानीय गोरी शंकरी राम रे अवध बिहारी और 10 सुमरो रे अवध बिहारी भक्तों की झोलियां भर देना यार सुमरो रे बम बम भोला बिगड़े के बार सुमरो में महान श्लोक लिखे जो भगवान श्री राम के उत्सव में आए हैं तेरे सुमरो महान भक्तों के जिन्हें प्रोग्राम करो कि गुरु वंदना में करूं गुरु चरण में किया